नाज़रीन इकराम, तुर्क जंगी जहाज़ों ने इराक और शाम के शुमाली हिस्से में कुर्द अस्करियत पसंदों के अहदाफ को निशाना बनाया है। तुर्क वजारत दिफा के मुताबिक इन हमलों में अस्करियत पसंदों के तरबियती मराकज, शेल्टर्स और असले के गोदामों को निशाना बनाया गया। ये फिजाई हमले तुर्की की तरफ से कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी और सीरियन कुर्दिश मलेशिया के अस्करियत पसंदों के खिलाफ जारी ऑपरेशन का हिस्सा हैं। तुर्की इन दोनों को दहशतगर्द ग्रुप करार देता है। तुर्क वजीर दिफा की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि इन हमलों में बहुत से अस्करियत पसंद मारे गए हैं।